चलो मान लेते हैं हम सिंधु नदी का पानी को ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकते क्योंकि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इतना डेवलप नहीं है, उसके लिए हमें थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन एक सबसे बड़ा ट्विस्ट है, अगर सिंधु नदी के पानी को साथ में रोक कर फिर अचानक वो सारे पानी को पाकिस्तान पे छोड़ दे तो हफ्ते में कम से कम 2 बार बाढ़ आ जाएगी। आज सवेरे सारे डैम बंद किए, अचानक से सारे दरवाजे खोलकर एक्सेस में पानी छोड़ दिया गया। झेलम का बहाव इतना तेज, पाकिस्तान में आई बाढ़। पाकिस्तानियों, बाप से पंगा नहीं लेना। इंडियन आर्मी की तो बात ही छोड़ दो, तुम्हें बर्बाद करने के लिए सिर्फ सिंधु नदी की पानी काफी।